स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त राकेश साहू और गाड़ी है वैगन आर के सीरीज। तो देख सकते हैं VXI टॉप। चलने में खन खन की आवाज़ आ रही है, तो ये देख सकते हैं इससे कैलिपर पिन आवाज़ कर रहा है। ये जो आवाज़ आ रहा है कैलिपर पिन का आवाज़ है और इसमें मिसिंग है। गाड़ी अपन स्टार्ट करके दिखा देते हैं। और ये इधर से कैलिपर पिन सफाई होके लग रहा है। ये गाड़ी के अंदर इंटीरियर कंडीशन ये देख सकते हैं। मिसिंग के लिए थ्रोटल बॉडी कंडीशन ये देख सकते हैं कितना ज़्यादा ख़राब हो चुका है। तो अपन इसको अच्छा से खोल के क्लीन करेंगे। एंड एयर फिल्टर का कंडीशन, ये एयर फिल्टर ये देख सकते हैं डस्ट है, इसमें भी बहुत ज़्यादा डस्ट है। तो इसको अपन अच्छे से क्लीन कर देंगे, क्लीन करने में आ जाएगा। इधर से बैटरी में रस्टिंग जम रहा है और इधर से कूलेंट पानी भी थोड़ा सा कम है। ये तो अपन इसमें थोड़ा सा कूलेंट टॉप अप करेंगे और इसको रस्टिंग को भगाएंगे अपन। बैटरी पूरा जुगाड़ से बना हुआ है, इसमें स्क्रू डाला हुआ है। तो अपन इसको अच्छा से बनाएंगे, स्क्रू नहीं डालेंगे अपन। इसका स्पार्क प्लग कंडीशन देख सकते हैं। ये हमने इसमें से स्पार्क प्लग निकाल रहा है कंडीशन। ये कुछ ऐसा है। बाहर करने के बाद में आवाज़ सुन सकते हैं आप लोग। यही आवाज़ नहीं आना चाहिए। और फिर ये हमने स्पार्क प्लग इसके अंदर डाल दिए हैं, अच्छे से लगा लिए हैं। और ये रहा इसका इग्निशन कॉइल। इसको अच्छे से देख लेना, कहीं से टूटा फूटा नहीं तो इसके अंदर में जो स्प्रिंग फंसा रहता है, तो स्प्रिंग फंसा है कि नहीं देख लेना एक बार। ये और ये और चेक करने के बाद में अपन अब इसमें अपन नट बोल्ट टाइट कर देंगे। और इधर से अपन A to Z फिटिंग कर लिए। ये सकते इसका पॉजिटिव प्लस टर्मिनल बहुत ज़्यादा रस्टिंग है। ये तो अपन इसको अच्छा से क्लीन करेंगे। एंड ये हमने इसको अच्छे से क्लीन करके ले लिया है, देख सकते हैं। अरे छोटी छोटी चीज़ हम इसलिए बता रहे हैं ताकि आगे चल के किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत ना हो। सकते हैं अपन काम होने के बाद में एक भी साउंड नहीं है। तो अपन इसमें कैलिपर पिन भी डाले हैं, देख सकते हैं। कंडीशन कुछ इस प्रकार है। ये बहुत ज़्यादा गंदा हो रखा है, तो अपन इसको अच्छे से क्लीन करेंगे। क्लीन करके फिटिंग कर देंगे। ये थ्रोटल बॉडी को हमने अच्छे से क्लीन करके ले लिया है, देख सकते हैं। ये सिर्फ अंदर से सफाई की है, बाहर को नहीं चमकाया है। ये इंटीरियर और ये हमने गाड़ी ऑन किया, गाड़ी स्टार्ट हो गया। ये RPM काटा देख सकते हैं। और अपन इंजन चल के देख लेते हैं। ये इधर से गाड़ी ऑन है और मिसिंग देख सकते हैं, बिल्कुल भी मिसिंग नहीं है। तो अपन इसमें इंजन ट्यून अप किया है। अपने भाई का सपोर्ट ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगली वीडियो में।